है जिंदगी तो क्या है, कहां सब जान पाए। तेरे लम्हों के आंचल में बसे खुशियों के रंग कहां सब पहचान पाए। तू रोमानी हर्फ से सजी और रूह में बसी वो कविता है जिसके मायने शायद चंद लोगों को ही पता है। कभी तो पहेली है, कभी सफर तो कभी सवाल है। तू आंखों में बसा मंजिल का सपना भी, मेरे नजरों में तुझसे हंसी ना कोई गीत, ना मौसम, ना रंग, ना कोई अदा है। तभी तो ऐ जिंदगी तू ही मेरा सच्चा इश्क, तू ही मेरी महबूबा है, मेरी प्यारी अपराजिता। सब कुछ वैसा ही चलता है अब भी जैसा चलता था जब तुम थी, पर सब कुछ शायद बदल गया है। रोज सूरज चढ़ता है, ढलता भी है, बस उसकी वो लाली जिसमें इश्क घुला होता था वो फीका पड़ गया है। अब ये सांसों का सूरज भी चढ़ता और ढलता है तो सिर्फ इसलिए कि अपने उस महबूबा जिसका नाम जिंदगी है उससे वफा कर सकूं। पर फिर भी मैं वक्त का मुसाफिर और जिंदगी का हमसफर, हर दिन के कोरे पन्ने पर तुम्हें खत लिखता हूं, क्योंकि तुम ना होकर भी हमेशा मेरे यादों के पास हो। तुमसे ही तो सीखा है जिंदगी से खुशियों के हर कतरे को चुनना, तुमसे मिलकर ये जाना कि इश्क का एहसास तो कुदरत के हर जर्रे में है। तुमसे मिलकर ये समझा कि ये लाल रंग जिसे लोग इश्क की पहचान मानते हैं उसका सच्चा रंग तो जिंदगी के हर गम को भुलाकर जिंदगी को जी लेना है। तुम सिर्फ मेरा प्यार नहीं, मेरी प्रेरणा हो। अब तो मुझे भी इस दुनिया को सच्चे प्यार का रंग दिखाना है। एक छोटी सी कोशिश कर रहा हूं अपराजिता, ताकि दुनिया को इस लाल रंग के सच्चे मायनों से रूबरू करा सकूं। मेरी लिखी ये किताब तुम्हारे लिए छोटी सी भेंट। कई किस्सों का जिक्र है इसमें अप्पू। या बेबी, या लिसन, मैं भी थोड़ी बिजी हूँ यार। ओके, या अच्छा लिसन, कैन आई कॉल यू लेटर? या लिसन, आई हैव गॉट माय ओन लाइफ डैमेज। आई नो हमारी एंगेजमेंट हुई है, दैट डजंट मीन मैं तुमसे समय हाय हेलो बेबी करती रहूँगी। ये मेरी अपनी भी जिंदगी है यार। तुम अगर मुझे प्यार करते हो तो मेरे सपनों को, मेरे ड्रीम्स को भी समझना होगा ना। कम मौन यार, तुम हमेशा से जानते थे कि मेरा काम मेरी पहली प्रायोरिटी है। सी, अगर तुम ये नहीं समझ सकते तो फिर मुझे सोचना पड़ेगा। माना हम दो हैं पर मन तो एक है, फिर तुम्हारा सपना मेरा क्यों नहीं, और तुम्हारे गम मेरे क्यों नहीं? और अगर हमारे इश्क का ये रंग नहीं तो फिर ये इश्क भी नहीं। सच्चा प्यार वो नहीं जो जरा सी दूरियों की आंच से पिघल जाए। यार तुम ऐसा क्यों हो, दूसरों की तरह तो बिल्कुल भी नहीं हो।
पता है मुझे इतना एम्बेरस फील होता है जब मेरे फ्रेंड्स उनके हस्बैंड्स उनके बॉयफ्रेंड्स के बारे में बोलते हैं, उनके दिए हुए महंगे गिफ्ट्स चॉकलेट्स के बारे में बोलते हैं। मैं जैसा हूँ वैसा ही रहूँगा, ना मेरे को दूसरों की तरह बोलना आता है ना मैं उनकी तरह कुछ दे सकता हूँ। मेरा प्यार यही है, रहना है तो रहो। यार मैं तंग आ गई तुम्हारे इस रोज रोज के नाटक से। प्यार का रंग तो गुलाब की तरह नाजुक और खूबसूरत होता है। हाँ माना कि इसमें खलिश और गलतफहमियों जैसे कई बातें होती हैं जो कांटों की तरह दर्द भी देती हैं, पर क्या कांटों से गुलाब की खूबसूरती कम हो जाती है? फिर कोई इससे तंग कैसे आ सकता है? काश तुम इन महंगे महंगे प्रेजेंट की जगह मुझे अपना थोड़ा वक्त दे पाते। यार तुम फालतू की इमोशनल फूल वाली बातें मत करा करो मेरे सामने। जब फुर्सत से मिलता है कोई तो थोड़ा कम अजनबी लगता है कोई। तुम्हारे साथ मेरी जिंदगी की हर खुशी चली गई, जीने की हर वजह चली गई। अब मैं क्यों जीऊं, किसके लिए जीऊं? क्या तुम मेरे लिए अपने सपनों को नहीं भूल सकती थी? कब तक इसे दुनिया की कसौटियों पर परखा जाएगा इस लाल रंग को? कभी वक्त कभी दौलत कभी झूठे दिखावे तो कभी मौत। सच्चे इश्क में तो खामोशी में ही जवाब होता है, क्योंकि ये तो वो एहसास है जो लाजवाब होता है। वैसे ही अप्पू जैसे हमारा था उस रोज। मैंने जिसे तुम्हारी खामोशी समझा था, मुझे क्या पता था कि वो तुम्हारी मजबूरी है। लगता है आपको भी लिखने का शौक है। उस रोज मैंने जिसे तुम्हारी खामोशी समझा था, मुझे क्या पता था कि वो तुम्हारी मजबूरी है। पर मुझे सिर्फ इस बात का गम है कि तुमने ये सोच भी कैसे लिया अपराजिता कि मेरा प्यार ये सच जानकर कम हो जाएगा कि तुम जुबां से नहीं बल्कि सिर्फ अपनी नजरों से बातें कर सकती हो। पर तुमने मेरे प्यार को गलत समझा और हमेशा के लिए चली गई, और मैं तुम्हें कैसे रोकता? तुमने वादा जो लिया था कि मैं तुम्हें ना रोकूं, क्योंकि तुम्हें उनके लिए जीना था जिनका कोई भी नहीं। असल में अपराजिता, हम दोनों ने एक दूसरे के लिए जीते हुए भी जिंदगी को पूरी तरह जिया। सिर्फ जिया ही नहीं बल्कि इश्क किया जिंदगी से। तुम निकल गई दूर आसमान के सफर पर और मैं दुनिया के धुंध में अकेला रह गया अपराजिता। अपने प्यार को कमजोरी नहीं ताकत बनाओ, इस लाल रंग में जिंदगी से इश्क का रंग मिलाओ और खुद को
एक नए रंग में पेश करो। कई जिंदगियां बेरंग पड़ी हैं, उसमें प्यार के रंग नहीं भरोगे।